वर्सन प्रो जो बिल्कुल जाम हो चुकी है। ये देख सकते हैं किक पे लटक गया हूँ मैं, पर इसका किक नीचे नहीं जा रहा है। इसको हम खोलते हैं और देखते हैं इसमें क्या क्या काम है। बोलो भाई जल्दी उतारो फटाफट। तो इंजन हमारा खुल चुका है। इसके अंदर किरेंग भी ख़त्म है, हम किरेंग रिपेयर करवाएंगे इसके। और इसमें जो मेन दिक्कत हुई थी जिसकी वजह से टाइमिंग चेन की वजह से टाइमिंग आउट हो गया था इसका, इस चक्कर में उसका वाल वगैरह बैंड हो गए थे, इस चक्कर में जाम हुई थी। और पल्स ये है, ये देख सकते हैं आप, ये भी टूटा हुआ है इसका। ये एमसील वगैरह लगा के जुगाड़ कर रखा था, देख सकते हो। अब देखते हैं, तो इसको वेल्डिंग वाले को दिखाते हैं, वेल्डिंग होकर कामयाब होगा या तो फिर नहीं तो मुझे चैम्बर चेंज करना पड़ेगा इसका। जैसा कि आप देख रहे हैं, हमने इसका ये गेयर बक्सा हम सेट कर रहे हैं। सामान हमने वॉश कर लिया था, तो अब हम इसका पहले गेयर बक्सा सेट करते हैं और आप हमारे साथ बने रहिए। इसी तरह से हम पूरा इंजन फिट करेंगे। गेयर बक्सा हमने फिट कर लिया है। इसके क्लच कटोरे की रबर भी ख़राब हो गई है, तो वो भी हम चेंज करें। इसमें पहले आ गई थी, तो ये देखिए हम नई रबर इसमें लगा रहे हैं। इसी तरह से आप भी रबर लगा सकते हैं अगर आप मैकेनिक भाई हैं तो।